बरगढ़ केशवनगर मालपड़ा वार्ड नंबर 1 रे चढ़ाऊ बेले 500 बोतल कफ सिरप जबत करा जायछि। पुलिस अतर्कित चढ़ाऊ बेले ए सबु जबत होइछि। कफ सिरप बोतल सह 1200 रु अधिक निशा इंजेक्शन, विपुल परिमाणर निशा मेडिसिन एवं 50,000 रु अधिक टंका मध्य जबत करिछि पुलिस। टाउन थाना पुलिस बुलू साहू नामक व्यक्ति को गिरफ्त करथिबा सूचना मिलिछि। बहुल भाबरे कफ सिरप बाबदरे हेउथिबा नै बहुल भाव में कफ सिरप कारबार होउथिबा नै पुलिस पाखरे अभियोग थिला। आज अतर्कित चढ़ाऊ पर 500 बोतल कफ सिरप पुलिस जबत करिछि। कोरेक्स नाइट्रोसम टैबलेट इंजेक्शंस सब सीज होइछि। सब निशा पई व्यवहार करूछंती बोली अभियोग थिला। आगु या अरेस्ट करके फरवर्ड होते वाइफ हजबैंड फरवर्ड होते तेणु देखुचु एमानकर कौन इनवॉल्वमेंट अच्छे घर लोक मान कौन इनवॉल्वमेंट अच्छे फर्दर आपको जनइबू डिटेल्स आमके रेड करा सब चली कंटिन्यूअस प्रोसेस। एठू पुलिस विभाग पाखे सूचना थिला कि किछि इलीगल एक्टिविटी होचे गोटे घरे मान मादक द्रव्य स्टोर कराई कहीकि तो उपजिलापाल निर्देश क्रमे मुझे उपस्थित थी। आज ता घर सर्च कर घर 500 कफ सिरप 200 स्ट्रिप टैबलेट प्लस 1200 पखापाखि इंजेक्शन डोज जोटा को से मादक द्रव्य हिसाब से व्यवहार करुले बिक्री करने उद्देश्य रखाई सन्देह करा विषय परवर्ती तदंत जारी रही सूचना जना पड़ो कौटू आसूला कौ किए